क्या आपको भी अपने घुटने में कट-कट की आवाज़ आती है? तो मैं आपको एक स्टेप बताने जा रही हूँ। इसको करने के लिए आपको इस तरीके से अपनी मुट्ठी को बांध लेना है। अब दोनों घुटनों के बीच में रख लेना है। अब अपने दोनों घुटनों से इस मुट्ठी को दबाना है और अपने पैर के पंजे को ऊपर की तरफ उठाना है। अब इसको अंदर की तरफ ले जाना है, फिर बाहर की तरफ, फिर अंदर की तरफ, फिर बाहर की तरफ। ऐसे ही आपको 40 से 45 बार करनी है। इस ट्रिक को आप जरूर फॉलो करें, इससे आपके घुटने की कट-कट की आवाज़ चली जाएगी।